नमस्कार दोस्तों। हमारे पास एक प्रिंटर आया है ब्रदर का। इसका मॉडल है DCP-T226 करके मॉडल है। इस प्रिंटर में क्या हो रहा है, जैसे प्रिंटर को ऑन करते हैं इस प्रिंटर में से खड़ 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 की एक नॉइज़ आती है, जैसे कोई फ्रिक्शन हो रहा हो या कुछ अटक रहा हो गियर जैसे। तो इसको सबसे पहले हम डायग्नोस करेंगे कि एक्चुअल इस प्रिंटर में दिक्कत क्या है। ठीक है, देखने में चलता है पता है कि प्रिंटर के अंदर जो इसका स्कैनर बेल्ट होता है, प्रिंटर के अंदर जिसको स्कैनर बेल्ट होता है, ये स्कैनर बेल्ट स्लिप हो रहा है इसकी वजह से इसका नॉइज़ आ रहा है और प्रिंटर इनिशियलाइज नहीं हो पा रहा है। तो इसकी शुरुआत करते हैं हम स्कैनर खोलने से। स्कैनर खोलने के लिए क्या करना है हमें, सबसे पहले ये ऊपर का जो इसका फ्लैप होता है स्कैनर वाला, इस वाला फ्लैप को हटाना है हमें। ये फ्लैप निकाल लिया, इधर से भी हल्का सा पुश करके फ्लैप निकाल लेना है। फ्लैप निकाल लिया, उसके बाद इसके पीछे 4 स्क्रू दे रखे होते हैं। पहला स्क्रू इस तरफ होता है, एक स्क्रू यहाँ से बाहर निकाला, दूसरा स्क्रू इस तरफ होता है, दूसरा स्क्रू खोला, तीसरा होता है यहाँ पर, और चौथा स्क्रू होता है इसके नीचे की तरफ। बिना कोई जल्दबाजी किए हुए, बिना किसी टेंशन के चारों स्क्रू को खोल लेना है। इस वाले फ्लिप को भी खोल लेते हैं अपन। इस वाले फ्लिप को बाहर निकाल लिया। इस पे इसके इस पैनल पे इसके बटन लगे रहते हैं, बटन को हटा दिया और इजी हैंड से इसको खोला। ये पीसी भी लगी रहती है इसकी बटन्स की, इसको भी हटाया। इसके नीचे 2 स्क्रू होते हैं, इन दोनों स्क्रू को भी खोल लिया। कुल मिला के इस पर 5 स्क्रू लगे हुए हैं। अभी 5 स्क्रू सेल्फ थ्रेड स्क्रू लगे हुए हैं। 5 स्क्रू हटाया और धीरे से इसको खोलना है। ये खोल लिया। इसका स्कैनर ग्लास है, इसको बड़े ध्यान से रखना है, स्कैनर ग्लास को कहीं टूट ना जाए। ठीक है, उसके बाद अपन चेक करेंगे कि इसमें एक्चुअली इशू क्या आ रहा है। हाँ हाँ, नहीं मारी चालू। हाँ कर दूंगा, नहीं 25 ही कर दूँ, मारे की तकलीफ होती पैर की। ठीक ठीक ठीक। ऐसे दिए क्या बोला? इसमें वैसे ऐसा कोई इशू लग नहीं रहा है हमें कि जिसकी वजह से नॉइज़ आए। बस ये इशू हो सकता है कि इसका यहाँ का जो एडजस्टमेंट है कहीं लूज हो गया हो, तो इसको दूसरे हिस्से से निकाल के
दूसरे हिस्से पे लगाते हैं इसको। एक चीज़ खोलने जाओ आईटी सेक्टर में, दूसरी चीज़ साथ में गिफ्ट के साथ खोलती है इसमें। ये इसका स्प्रिंग एडजस्टमेंट है इसके अंदर, जो अक्सर साथ में खुलता ही खुलता है। इसमें दो स्प्रिंग लगी हुई होती है, एक स्प्रिंग इस तरफ और दूसरी स्प्रिंग उस तरफ। तो इसमें इसका फैन बेल्ट का इशू नहीं है, फैन बेल्ट का ही इशू है, ठीक है ना। ये स्लिप मारा था तो हमने इसको दोबारा किसी और जगह एडजस्ट कर लिया। दो स्प्रिंग लूज हो गई थी इसकी, दोनों स्प्रिंग को भी टाइट कर दिया हमने दोबारा। अब ये वाला गियर है, इसके नीचे फैन बेल्ट आएगी, सॉरी स्कैनर बेल्ट आएगी, और इसको हम यहाँ से वापस टाइट स्कैनर बेल्ट को प्रॉपर लगा देंगे यहाँ पे। गियर के साथ में स्कैनर बेल्ट मूव करना चाहिए, और इसका एक छोटा सा गियर निकल गया था, उस गियर को भी लगाना हमें। ये इसको पुली बोलते हैं, एक तरह से पुली है ये, ठीक है ना। पुली को यहाँ स्प्रिंग टाइट करके यहाँ से, और पुली को उसके ऊपर लगा देंगे। पुली लगाने में थोड़ा सावधानी बरतनी है, क्योंकि इसमें टेंशन बहुत ज़्यादा होती है पुली के अंदर, और हल्का सा भी लूज छोड़ दिया तो ये इसके स्प्रिंग वाले पार्ट को तोड़ देगी, ठीक है। इसका पुली लग चुका है, गियर लग चुका है। एक बार इसको हम दोबारा से सिर्फ स्कैनर को लगा के इसको ऑन करके देख लेते हैं कि दोबारा से कोई नॉइस तो नहीं आ रही है। दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए। ये लगा चुका हूँ, ये मैंने प्रिंटर ऑन किया दोबारा। अब देखते हैं जब ये वापस बैक साइड में जाएगा स्कैनर, तब वापस नॉइस करता है या नहीं करता है। अगर फिर भी नॉइस कर रहा है तो फिर नहीं, ये अब नॉइस नहीं कर रहा। अब वहाँ जाके ये स्टॉप हो चुका है। एक्चुअली इस पॉइंट पे जाने के बाद स्कैनर को स्टॉप होना चाहिए, फैन बेल्ट को स्लिप नहीं करना चाहिए, सॉरी फैन बेल्ट के स्कैनर बेल्ट स्लिप नहीं करनी चाहिए। स्कैनर बेल्ट पूरी टेंशन में रहेगी यहाँ पर, अब ये पूरी टेंशन में है स्कैनर बेल्ट। अब इसमें कोई भी एरर कोड आ रहा है तो अपना एक प्रॉब्लम तो सॉल्व हो चुका है। अब इसका एरर कोड आ रहा है, इसका एरर कोड का सॉल्यूशन करना है हमें।
उसमें ये फिर से वही नॉइज़ आ रही है, खड़खड़ करके नॉइज़ आ रही है, बेल स्लिप मार रहा है। इसका मतलब इसका स्कैनर सीसीडी स्कैनर ख़राब है। तो दोस्तों इस वाला अगर ऐसी एरर आती है और कंटिन्यू साइड लाइट्स अगर एक साथ ब्लिंक करती है स्कैनर इनिशियलाइजिंग के बाद में, तो हमें इसका स्कैनर सेक्शन चेंज करना है। ओके, थैंक यू गाइस, प्लीज़ फॉलो एंड सब्सक्राइब। नमस्कार दोस्तों, हमारे पास एक प्रिंटर आया है ब्रदर का। इसका मॉडल है DCP-T226 करके मॉडल है। इस प्रिंटर में क्या हो रहा है, जैसे प्रिंटर को ऑन करते हैं इस प्रिंटर में से खड़ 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 की एक नॉइज़ आती है, जैसे कोई फ्रैक्शन हो रहा हो या कुछ अटक रहा हो गियर जैसे। तो इसको सबसे पहले हम डायग्नोस करेंगे कि एक्चुअल प्रिंटर में दिक्कत क्या है। देखने में चलता है पता है कि प्रिंटर के अंदर जो इसका स्कैनर बेल्ट होता है, प्रिंटर के अंदर जिसको स्कैनर बेल्ट होता है, ये स्कैनर बेल्ट स्लिप हो रहा है इसकी वजह से इसका नॉइज़ आ रहा है और प्रिंटर इनिशियलाइज नहीं हो पा रहा है। तो इसकी शुरुआत करते हैं हम स्कैनर खोलने से। स्कैनर खोलने के लिए क्या करना है हमें, सबसे पहले ये ऊपर का जो उसका फ्लैप होता है स्कैनर वाला, इस वाला फ्लैप को हटाना है हमें। ये फ्लैप निकाल लिया, इधर से भी हल्का सा पुश करके फ्लैप निकाल लेना है। फ्लैप निकाल लिया, उसके बाद इसके पीछे 4 स्क्रू दे रखे होते हैं। पहला स्क्रू इस तरफ होता है, एक स्क्रू यहाँ से बाहर निकाला, दूसरा स्क्रू इस तरफ होता है, दूसरा स्क्रू खोला, तीसरा होता है यहाँ पर, और चौथा स्क्रू होता है इसके नीचे की तरफ। बिना कोई जल्दबाजी किए हुए, बिना किसी टेंशन के चारों स्क्रू को खोल लेना है। इस वाले फ्लैप को भी खोल लेते हैं अपन। इस वाले फ्लिप को बाहर निकाल लिया। इस पे इसके पैनल पे इसके बटन लगे रहते हैं, बटन को हटा दिया और इजी हैंड से इसको खोला। ये पीसीबी लगी रहती है इसकी बटन्स की, इसको भी हटाया। इसके नीचे 2 स्क्रू होते हैं, इन दोनों स्क्रू को भी खोल लिया। कुल मिला के इस पर 5 स्क्रू लगे हुए हैं। अभी 5 स्क्रू सेल्फ थ्रेड स्क्रू लगे हुए हैं। 5 स्क्रू हटाया और धीरे से इसको खोलना है। ये खोल लिया। इसका स्कैनर ग्लास है, इसको बड़े ध्यान से रखना है, स्कैनर ग्लास को कहीं टूट ना जाए, ठीक है। उसके बाद अपन चेक करेंगे कि इसमें एक्चुअली इशू क्या आ रहा है। हाँ नहीं मारी चालू। हाँ कर दूंगा, नहीं 25 ही कर दूँ, मारे की तकलीफ होती पैर की। ठीक ठीक ठीक। ऐसे दिए क्या बोला?
इसमें वैसे ऐसा कोई इशू लग नहीं रहा है हमें कि जिसकी वजह से नॉइज़ आए। बस ये इशू हो सकता है कि इसका यहाँ का जो एडजस्टमेंट है कहीं लूज़ हो गया हो, तो इसको दूसरे हिस्से से निकाल के दूसरे हिस्से पे लगाते हैं इसको। एक चीज़ खोलने जाओ आईटी सेक्टर में, दूसरी चीज़ साथ में गिफ्ट के साथ खोलती है इसमें। ये इसका स्प्रिंग एडजस्टमेंट है इसके अंदर, जो अक्सर साथ में खुलता है। इसमें 2 स्प्रिंग लगी हुई होती है, एक स्प्रिंग इस तरफ और दूसरी स्प्रिंग उस तरफ। तो इसमें इसका फैन बेल्ट का इशू नहीं है, फैन बेल्ट का ही इशू है, ठीक है ना। ये स्लिप मारा था तो हमने इसको दोबारा किसी और जगह एडजस्ट कर लिया। 2 स्प्रिंग लूज हो गई थी इसकी, दोनों स्प्रिंग को भी टाइट कर दिया हमने दोबारा। अब ये वाला गियर है, इसके नीचे फैन बेल्ट आएगी, सॉरी स्कैनर बेल्ट आएगी, और इसको हम यहाँ से वापस टाइट स्कैनर बेल्ट को प्रॉपर लगा देंगे। यहाँ पे गियर के साथ में स्कैनर बेल्ट मूव करना चाहिए, और इसका एक छोटा सा गियर निकल गया था, उस गियर को भी लगाना हमें। ये इसको पुली बोलते हैं, एक तरह से पुली है ये, ठीक है ना। पुली को यहाँ स्प्रिंग टाइट करके यहाँ से, और पुली को उसके ऊपर लगा देंगे। पुली लगाने में थोड़ा सावधानी बरतनी है, क्योंकि इसमें टेंशन बहुत ज़्यादा होती है पुली के अंदर, और हल्का सा भी लूज छोड़ दिया तो ये इसके स्प्रिंग वाले पार्ट को तोड़ देगी, ठीक है। इसका पुली लग चुका है, गियर लग चुका है। एक बार इसको हम दोबारा से सिर्फ स्कैनर को लगा के इसको ऑन करके देख लेते हैं कि दोबारा से कोई नॉइज़ तो नहीं आ रही है। दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए। ये लगा चुका हूँ, ये मैंने प्रिंटर ऑन किया दोबारा। अब देखते हैं जब ये वापस बैक साइड में जाएगा स्कैनर, तब वापस नॉइज़ करता है या नहीं करता है। अगर फिर भी नॉइज़ कर रहा है तो फिर नहीं, ये अब नॉइज़ नहीं कर रहा। अब वहाँ जाके ये स्टॉप हो चुका है। एक्चुअली इस पॉइंट पे जाने के बाद स्कैनर को स्टॉप होना चाहिए, फैन बेल्ट को स्लिप नहीं करना चाहिए, सॉरी फैन बेल्ट के स्कैनर बेल्ट स्लिप नहीं करनी चाहिए। स्कैनर बेल्ट पूरी टेंशन में रहेगी यहाँ पर। अब ये पूरी टेंशन में है स्कैनर बेल्ट। अब इसमें कोई एरर कोड आ रहा है, तो अपना एक प्रॉब्लम तो सॉल्व हो चुका है। अब इसका एरर कोड आ रहा है, इसका एरर कोड का सॉल्यूशन करना है हमें।
उसमें फिर से वही नॉइज़ आ रही है, खड़ करके नॉइज़ आ रही है, बेल्ट स्लिप मार रहा है। इसका मतलब इसका स्कैनर सीसीडी स्कैनर ख़राब है। तो दोस्तों इस वाला अगर ऐसी एरर आती है और कंटिन्यू साइड लाइट्स अगर एक साथ ब्लिंक करती है स्कैनर इनिशियलाइजिंग के बाद में, तो हमें इसका स्कैनर सेक्शन चेंज करना है। ओके, थैंक यू गाइस, प्लीज़ फॉलो एंड सब्सक्राइब।